सो हे गाइस, वेलकम बैक टू द शो। मेरा नाम है हारिस एंड यू वाचिंग खोजडील। दोस्तों, आज की वीडियो में आपको बेस्ट 3 लीटर के गीजर्स दिखाने वाला हूं। लेकिन दोस्तों, इससे पहले कि अगर आपने इस चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज डू सब्सक्राइब, लाइक, शेयर और कमेंट करना बिल्कुल भी नहीं भूलेंगे। कमेंट सेक्शन में आपको जो मेरे से कंफ्यूजन आप अपनी क्लियर कर सकते हैं। अब दोस्तों, मेन टॉप 5 की बैच के लिस्ट की तरफ बढ़ने से पहले मैं आपको कुछ कॉमन पॉइंट्स बताऊंगा जो आने वाले 5 गीजर्स के अंदर आपको सभी के अंदर देखने को मिल जाएंगे। तो चलिए पहले दोस्तों इंपॉर्टेंट स्टफ निपटा लेते हैं, फिर हम बढ़ेंगे हमारे टॉप 5 की बैच के लिस्ट की तरफ। तो दोस्तों, जितने भी गीजर्स होने वाले हैं सारे मैं आपको 3000 वॉट के दिखाने वाला हूं। 3 लीटर प्लस 3000 वॉट के ये होने वाले हैं। सबके अंदर ही हाई राइज प्रेशर को हैंडल करने की बहुत अच्छी क्षमता आपको देखने को मिल जाएगी। सारे के सारे शॉक प्रूफ होने वाले हैं, इन एंड आउट रस्ट प्रूफ होने वाले हैं और सीएफसी भी किसी के अंदर से नहीं निकलती है। तो अगर आप एनवायरमेंट फ्रेंडली हैं तो आप इनमें से किसी को भी चूज कर सकते हैं। थर्मोस्टेट की फैसिलिटी आपको हर किसी के अंदर देखने को मिल जाएगी विद टेम्परेचर कंट्रोल डायल ऑब्वियसली। और दोस्तों, आपको बताता हूं कि इंडिकेटिंग लाइट भी आपको इन सभी के अंदर 5 के अंदर देखने को मिल जाएंगी। मतलब बेसिकली ये कि आपका गीजर आपसे किस तरीके से कम्युनिकेट करेगा। तो वो लाइट जो होती है ना छोटी छोटी, उनके थ्रू होता है। और प्रेशर वेल की फैसिलिटी भी आपको हर किसी के अंदर दोस्तों देखने को मिल जाएगी। और सबके अंदर ही आपको मेनली IPX4 की वाटर रेजिस्टेंसी मिलने वाली है विद 5 स्टार BE रेटिंग। तो दोस्तों, ये मैंने आपको कुछ पॉइंट्स बता दिए, आपको सभी के अंदर मिलने वाले हैं। अब जो मैं आपको 5 गीजर्स दिखाने वाला हूं, तो चलिए दोस्तों इन्हीं पॉइंट्स के बेस पे और भी कुछ ऐसे एडिशनल फीचर है जो मैं आपको बताना चाहूंगा। तो चलिए मेन वीडियो की तरफ, मेन लिस्ट की तरफ बढ़ते हैं। फर्स्ट नंबर जो रखा हुआ है क्रॉम्पटन का गीजर, आप मेरे साइड में देख सकते हैं। इसका करंट प्राइस चल रहा है 2775 रुपीज। ये प्राइस रेंज जो है दोस्तों थोड़ा बहुत ऊपर नीचे भी हो सकता है। अगर दोस्तों वारंटी की बात करूं तो आपको 2 साल की पूरे इस प्रोडक्ट के ऊपर वारंटी मिल जाएगी। और इसके अंदर का एक हीटिंग एलिमेंट होता है जो कि पानी को गर्म करता है, तो उसके ऊपर भी आपको दोस्तों 2 साल की वारंटी देखने को मिल जाएगी। आमतौर पर दोस्तों आपको, अगर मैं ऐसी थोड़े हल्के फुल्के ब्रांड की बात करता हूं तो आपको ऐसी 1 साल की 6 महीने की वारंटी मिलती है, लेकिन इसके ऊपर आपको 2 साल की इसके हीटिंग एलिमेंट के ऊपर वारंटी मिल रही है। और इसके अंदर का जो स्टोरिंग टैंक है उसके अंदर भी आपको वारंटी मिलती है, तो इसके अंदर आपको 5 साल की वारंटी देखने को मिल जाएगी। तो दोस्तों मेरे हिसाब से क्रॉम्पटन इज अ वेरी वेरी फेमस ब्रांड, इंटरनेशनली रिकॉग्नाइज्ड है। और इसके अंदर जितने भी फीचर्स हैं वो आपको पहली कॉमन पॉइंट्स के अंदर बता चुका हूं। तो दोस्तों मेरे हिसाब से क्रॉम्पटन की तरफ से आप लुक देखकर अंदाजा लगा सकते हैं, बहुत ही बढ़िया ही आपके लिए खरीदने के लिए ऑप्शन हो सकता है। सेकंड नंबर जो मैंने रखा वो है हैवेल्स का इंस्टेंट गीजर, आप मेरे साइड में देख सकते हैं। करंट प्राइस चल रहा है 3449 रुपीज। सीधा सीधा कहूंगा 3500 रुपए की रेंज के अंदर ये गीजर आपको मिल रहा है। सीधा बढ़ दूंगा अगर वारंटी की तरफ, तो आपको पूरे प्रोडक्ट के ऊपर 2 साल की वारंटी मिल जाएगी। और इसके अंदर का जो हीटिंग एलिमेंट है उसके ऊपर भी आपको 2 साल की वारंटी देखने को मिल जाएगी। और इसके अंदर का जो स्टोरिंग टैंक है उस पर आपको 5 साल की वारंटी देखने को मिल जाएगी। अच्छी चीज है कि ISI सर्टिफाइड है। इसका मतलब ये है कि गवर्नमेंट द्वारा और एजेंसीज द्वारा टेस्टेड एंड अप्रूव्ड ये प्रोडक्ट है। तो दोस्तों हैवेल्स को आप में से ज्यादातर हर लोग, जितने भी मेरे व्यूअर्स हैं वो सभी ही फेमिलियर होंगे हैवेल्स से। इसके पंखे और इसके जितने भी इलेक्ट्रॉनिक इक्विपमेंट्स आते हैं वो बहुत ही बढ़िया होते हैं, लॉन्ग लास्टिंग होते हैं, बहुत ही अच्छी उनकी क्वालिटी मानी जाती है। तो दोस्तों मेरे हिसाब से आप हैवेल्स के इस इंस्टेंट गीजर की तरफ भी बढ़ सकते हैं। तो जितने भी ये गीजर हैं सबका लिंक मैं आपको नीचे डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा, जाइए अपने हिसाब से देखिए कि आपको इनमें से कौन सा पसंद है और आप चूज कर सकते हैं। शर्त है कि आप वीडियो पूरा देखिए, जब भी जाकर आपको अपना फेवरेट 3 लीटर का गीजर मिल पाएगा। एक इंपॉर्टेंट अपडेट दोस्तों ये है कि आप खोजडील के टेलीग्राम चैनल को भी फॉलो कर सकते हैं लेटेस्ट डील्स और अपडेट्स पाने के लिए। तो चलिए दोस्तों लिस्ट को कंटिन्यू करते हैं। दोस्तों इसमें आगे बढ़े तो थर्ड नंबर जो आता है वो है रेकोल्ड का इंस्टेंट गीजर, आप मेरे साइड में देख सकते हैं। 3085 रुपीज का करंट प्राइस दिखा रहा है। ये प्राइस थोड़ा बहुत ऊपर नीचे भी हो सकता है, ज्यादा से ज्यादा कितना 3200 रुपए हो जाएगा, लेकिन बहुत कम भी हो सकता है, 2800 रुपए भी हो सकता है। तो यही चीज होती है दोस्तों अमेजॉन के ऊपर। तो दोस्तों अगर मैं इसकी वारंटी की बात करूं, खासतौर से आपको पूरी 2 साल की इसके प्रोडक्ट के ऊपर वारंटी मिल जाएगी और 2 ही साल के इसके अंदर के हीटिंग एलिमेंट की वारंटी मिल जाएगी और 5 साल की इसके अंदर के स्टोरिंग टैंक के ऊपर आपको इस पर वारंटी देखने को मिल जाएगी। और दोस्तों खास बात है कि ये भी ISI सर्टिफाइड है, गवर्नमेंट द्वारा, एजेंसीज द्वारा टेस्टेड एंड अप्रूव्ड जो है ये प्रोडक्ट है। दोस्तों रेकोल्ड इज ऑल्सो वेरी वेरी फेमस ब्रांड, बहुत ही अच्छी इनकी बिल्ड क्वालिटी होती है। इसके और भी बहुत तरीके के जो है इलेक्ट्रॉनिक इक्विपमेंट्स आते हैं जो कि बहुत ज्यादा फेमस होते हैं, लॉन्ग लास्टिंग के लिए जाना जाता है रेकोल्ड। तो दोस्तों मेरे हिसाब से अगर आप किसी गीजर की तलाश में है 3 लीटर के 3000 वॉट के, तो मेरे हिसाब से आप इसको भी खरीद सकते हैं। तो इसका फोर्थ नंबर में रखा हुआ है लाइफ लॉन्ग का इंस्टेंट गीजर, आप मेरे साइड में देख सकते हैं। इसका करंट प्राइस चल रहा है वो बिल्कुल राउंड फिगर 2000 रुपए, ये थोड़ा बहुत ऊपर नीचे भी हो सकता है। ज्यादा प्राइस जो है वो चला जाएगा 2100 रुपए, 2150 रुपए। लेकिन लाइफ लॉन्ग बिलीव में इसलिए जाना जाता है क्योंकि अपने मैसिव प्राइस ड्रॉप के लिए बहुत ज्यादा फेमस है। तो ये ज्यादा कितना जा सकता है, 1700 रुपए भी जा सकता है, 1650 रुपए, 1600 रुपए भी कभी कभी चला जाता है। अब सीधा वारंटी की तरफ बढ़ूं तो 2 साल की पूरे प्रोडक्ट के ऊपर आपको वारंटी देखने को मिल जाएगी। और इसके अंदर का जो हीटिंग एलिमेंट है ना, 3 साल की वारंटी आपको उसके ऊपर मिल जाएगी। इस प्राइस रेंज में आपको कोई भी दुनिया में ऐसा गीजर नहीं मिलेगा जिसके ऊपर आपको जो है इस प्राइस रेंज में 3 साल की हीटिंग एलिमेंट के ऊपर आपको वारंटी मिल जाए। अगर मिल रही है तो बिल्कुल पॉसिबली वो गीजर जो है वो बिल्कुल फेक है।
और 5 साल के इसके अंदर की आपको स्टोरिंग टैंक के ऊपर वारंटी देखने को मिल जाएगी। अच्छी चीज़ है कि इसके अंदर आपको वही बी 5 स्टार रेटिंग और जितनी मैंने आपको कॉमन पॉइंट्स मुझे पॉइंट बताया वो सारे फीचर आपको इन सभी के अंदर देखने को मिल जाएंगे। और ये भी ISI सर्टिफाइड है, गवर्नमेंट द्वारा टेस्टेड एंड अप्रूव्ड ये है। दोस्तों मेरे हिसाब से इस प्राइस रेंज के अंदर 3 लीटर की कैपेसिटी वाला कोई भी गीजर तो आप लाइफ लॉन्ग की तरफ बढ़ सकते हैं। दोस्तों लास्टली जो हमने अपनी लिस्ट में रखा हुआ है क्रॉम्पटन का गीजर, आप मेरे साइड में देख सकते हैं 3490 रुपीज करंट प्राइस है। थोड़ा बहुत ऊपर नीचे हो सकता है, सीधे सीधे कहूंगा कि 3500 रुपए की रेंज में आपको 3 लीटर का 3000 वॉट का गीजर देखने को मिल रहा है। वारंटी की बात करो तो 2 साल की पूरे प्रोडक्ट के ऊपर आपको वारंटी इसके ऊपर देखने को मिल जाएगी और इसके हीटिंग एलिमेंट के ऊपर भी आपको 2 साल की वारंटी मिल जाएगी। स्टोरेज टैंक की बात करूं तो उसके ऊपर आपको 5 साल की वारंटी देखने को मिल जाएगी। और वही BE 5 स्टार रेटिंग है इसकी, मतलब बिजली का बिल बहुत ज्यादा कमाने वाला, IPX4 रेजिस्टेंट है इसके अंदर और वही 3000 वॉट तो आपको ऑब्वियसली मिल ही रहा है। और जितने भी फीचर्स थे मैंने कॉमन पॉइंट में आपको बताया वो भी इसके अंदर ऑब्वियसली है। सो मेरे हिसाब से क्रॉम्पटन इज अ वेरी वेरी फेमस ब्रांड, इंटरनेशनली रिकॉग्नाइज्ड है, इट नीड्स नो इंट्रोडक्शन। तो दोस्तों मेरे हिसाब से क्रॉम्पटन की तरफ से आप लुक के हिसाब से भी जज कर सकते हैं तो आप इसको भी खरीद सकते हैं। तो दोस्तों ये थी हमारी टॉप 5 की बेस्ट की लिस्ट। अगर आपको वीडियो अच्छा लगा, आपको अपना फेवरेट गीजर मिल गया हो तो प्लीज एक लाइक तो बनता है, शेयर कर देंगे जितना हो सके जिन्हें जिन्हें जरूरत है। कमेंट सेक्शन में आपको इन गीजर से रिगार्डिंग मेरे से जो भी पूछना है वार्तालाप मुझसे कर सकते हैं कमेंट सेक्शन में, और सब्सक्राइब करना बिल्कुल भी नहीं भूलेंगे इस चैनल को। तो चलिए दोस्तों ऐसी वीडियोस के साथ हम मिलते रहेंगे आपसे अगले वीडियोस में।